बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम आप सभी का अमीन द किचन में। तो आज अमीन द किचन बनी है रमज़ान की स्पेशल और फेवरेट सभी की रेसिपी जो कि है चना चाट। तो स्टार्ट करते हैं हम चना चाट से। तो सबसे पहले हमने ये इमली की चटनी जैसे कि आप देख रहे हैं कि बन रही है। इंशाल्लाह हम आगे आने वाली एपिसोड्स में हम इमली की चटनी भी बनाना सिखाएंगे और साथ साथ हमारे जो हैं चने भी बॉईल हो चुके हैं, ऑलमोस्ट डन है। तो इसके साथ साथ आपको वेजिटेबल्स चाहिए होंगी जो भी आपको पसंद है, स्पेशली इसमें जाएगा टमाटर और ये हमारे पास एक मीडियम साइज का आलू था, वो भी हमने चॉप करके बॉईल कर लिया है। प्याज है इसमें और हमने इसमें खीरा भी थोड़ा रिफ्रेशिंग करने के लिए इसमें खीरा भी शामिल करेंगे। तो सबसे पहले हमने बॉयल चनों को जो है वो ड्रेन कर लिया, उसको निकाल लिया और यहाँ पे देखिए इमली की चटनी भी हमारी रेडी हो चुकी हुई है और ये आलू भी हमारे पास जो है वो डन है। और पापड़ी बनाने के लिए हमने ली है समोसा पट्टी, इसको भी हम डालेंगे चना चाट में और इसको कर लेंगे हम सबसे पहले फ्राई। तो ये देखें ये हम पापड़ी फ्राई करते हुए जो कि हम चाट बनाने के बाद उसके ऊपर जो है वो एज ए ड्रेसिंग के तौर पे यूज़ करेंगे। इससे बड़ा ही क्रंच आ जाता है, एक अच्छा सा फ्लेवर आ जाता है इसमें। और ये देखें यहाँ पे हमने समोसा पट्टी को अच्छी तरीके से जो है वो ब्राउन कर लिया। अब हमने ब्राउन करने के बाद इसको हम निकाल लेंगे। तो ये रमज़ान में ये वो रेसिपी है जो रमज़ान में ऑलमोस्ट डेली ही घरों में बन रही होती है और सबकी बहुत ही फेवरेट होती है, रिफ्रेशिंग होती है और काफ़ी अच्छा सा अफ्तारी के टाइम पे आपको काफ़ी अच्छा सा टेस्ट मिल जाता है। तो इसके साथ साथ हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और हमें बताइएगा कि आप लोग कहाँ से हमें फॉलो कर रहे हैं, हमें ये जान के बहुत खुशी होती है। साथ साथ हमारे पास खुबानी की चटनी भी पड़ी है। आइंदा आने वाली एपिसोड्स में हम आपको तमाम किस्म की चटनियाँ जो हैं फ्रॉम स्क्रैच से बनाना बताएंगे। तो सबसे पहले असेंबलिंग के लिए हमने एक ले लिया है बॉल में हमने ले लिए हैं बॉयल चने। बॉयल चनों के बाद हमने इसमें शामिल कर दिया है जो हमने आलू बॉईल किया था वो डाल दें। साथ साथ आप इसमें डाल दें चॉप किए हुए टमाटर, जितने मर्जी आप डाल सकते हो, जितने आपको पसंद है। हमारे घर में सैलेड थोड़ा ज़्यादा ही खाया जाता है तो इसीलिए इसमें थोड़ा ज़्यादा डालेंगे। हरी मिर्च डालें आप अकॉर्डिंग टू टेस्ट और साथ साथ जाएगा इसमें दही भी कुछ लोग ज़्यादा खाना पसंद करते हैं और कुछ बिल्कुल थोड़ा सा, तो यहाँ पे आप वो भी अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लीजिएगा। तो यहाँ पे हमने इसमें खीरा भी डाल दिया है और साथ साथ हम डाल रहे हैं इमली की चटनी। इमली की चटनी ये है खट्टी वाली और ये जा रही है हमारे पास आलू बुखारी की जो चटनी बनी हुई थी, सॉरी, और आलू बुखारी और खुबानी की चटनी है ये, तो ये चली जाएगी इसमें। इसके साथ साथ जाएगी इसमें हरी चटनी। तो गर्ल्स ये हरी चटनी बहुत ही खट्टी और यमी बनी हुई थी, तो ये गर्ल्स जो है वो ज़्यादा ही खाना पसंद करती है। इवन कुछ बॉयज़ को भी खट्टा खाने का बहुत शौक होता है, तो उसके अकॉर्डिंगली आप लोग एडजस्ट कर लेंगे। यहाँ पे देखिए डाली जा रहे हैं और साथ साथ जाएगा इसमें चाट मसाला। तो भाई आपके ऊपर है, जितना चाट मसाला आप डालना चाहें आप डाल लें। और सुनाए क्या हो रहा है। और यहाँ पे जा रही है हमारी पापड़ी जो कि ये देखें, इसको क्रंच रखने के लिए इसको टॉप अप किया है, इसको बीच में नहीं डालेंगे वरना ये बहुत ही सौगी सी हो जाएगी। तो अब हम इसको जो है वो सर्व कर लेते हैं। इसकी प्लेटिंग करेंगे हम एक अच्छे से प्लेट में और उसके साथ साथ इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। हमें अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि खट्टी चटपटी मज़ेदार रेसिपी आपको कैसी लगी। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।